अस्सलाम वालेकुम, अरसलान बात कर रहा हूँ टेक्नोमैक्स से। आज हम आपको अपनी केबल के बारे में रिव्यूज़ देंगे। ये हमारी केबल है हाई नेट कैट 6 प्योर कॉपर है और पूरी 305 मीटर है, 1000 फिट कहलाती है और प्योर कॉपर है। ये आप इसको रीडिंग भी देख लेते हैं। हाई नेट कैट 6 24 AWG और ये 305 मीटर है। अराउंड ईज़िली हम इसको 200 मीटर प्लस सपोर्ट दे सकते हैं। प्योर कॉपर है और बेहतर ब्रांड है। अल्लाह हाफ़िज़।